मैं संजीव गुप्ता दिल्ली से हूँ। तो मेरे शोल्डर में फ्रोजन था, मैं तो बहुत परेशान था। मैंने दिल्ली में काफ़ी इसका ट्रीटमेंट करवाया, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मैंने काफ़ी मसाज भी करवाया, ऑर्थोपेडिक को दिखाया, कोई फ़र्क नहीं था मेरे को वहाँ पे। तो मैं इधर आया, मेरा शोल्डर बिल्कुल नहीं हो रहा था, बहुत पेन होता, झटके लगते एक साथ साथ। तो मैंने यहाँ 3 कायरो और ये करवाया। 1 हफ्ते में मेरा 70% मेरे को काफ़ी रिलीफ है इसमें। आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड and I'm very thankful to doctor and the staff. They are very nice and very cooperative. Satisfied here.